कार ने ट्रक को टक्कर मारी पर उसे पूरे दिन घसीटा गया। लड़की इतनी डर गई कि उसका डायपर गीला हो गया। ड्राइवर गाने में मस्त था, उसे कुछ पता नहीं चला। एक दिन पहले लड़की ने कुछ लेने के लिए मुड़कर देखा, तभी ट्रक ड्राइवर ने सामने की गाड़ी से बचने के लिए ब्रेक लगाया और लड़की ने उसे टक्कर मार दी। शुक्र है एक भले आदमी ने इमरजेंसी कॉल किया और फायरमैन तुरंत मौके पर पहुंचे। वे दृश्य देखकर दंग रह गए और ड्राइवर के आगे गाड़ी लगाकर उसे रोक दिया। इस समय लड़की की हालत नाजुक थी। फायरमैन ने कार की पिछली खिड़की तोड़ी और एक लड़की को बचाया। आगे की लड़की कार के नीचे दब गई थी और उठ नहीं पा रही थी। उसकी दिल की धड़कन और नाड़ी बहुत कमजोर थी। उसे खून की जरूरत थी वरना उसकी जान को खतरा था। लेकिन अस्पताल से खून आने में 1 घंटा लगेगा। तभी श्यामा ने कहा कि उसका खून ओ टाइप है, लेकिन यहाँ खून देने से दोनों को खतरा हो सकता है, इसलिए जल्दी से लड़की को खून दिया गया। अब वो बेहोशी में थी, लेकिन उसका ब्लड प्रेशर धीरे धीरे बढ़ने लगा। लड़की ने आखिरकार होश में आ गई।